ये हमारे पास है आईफोन 14 प्रो मैक्स। इसका बैक गिलास चेंज करना है। देख सकते हैं फुल डैमेज। ये लेज़र वाली मशीन पे रखा है, आप देख सकते हैं लेज़र हो रहा है बैक गिलास। बैक गिलास लेज़र करवाने के बाद इसको उतारेंगे। ये देख सकते हैं। अभी बैक गिलास उतर चुका है, देख सकते हैं। अभी इसे साइडों से सही से साफ़ करेंगे। साइडों से बिल्कुल नीट एंड क्लीन करेंगे। साइडों से साफ़ करने के बाद गम लगाएंगे बैक गिलास पे। रिबनों पे गम नहीं लगानी, जहाँ पे रिबन नहीं वहाँ पे गम लगानी। ये आप देख सकते हैं न्यू गिलास है वो 14 प्रो मैक्स का। ये देख सकते हैं, बिठाएंगे ऊपर से पहले चारों साइड से बिल्कुल बराबर बिठाना है ताकि गम वम बाहर ना आए। ये बैठ चुका है, ये देख सकते हैं। टेपें लगाएंगे बैक गिलास पे। ये देख सकते हैं लग चुका है। कैमरा वैमरा देखे बिल्कुल ओके। लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करो।